हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि मिजाज आली बखैर होंगे। दोस्तों, आज हम आप हजरात की खिदमत में बहुत ही कीमती और बहुत ही अनमोल तोहफा लेकर हाजिर हुए हैं। दोस्तों, नुस्खे का नाम है अक्सीर दमा और खुश्क खांसी। यानी अगर कोई भी साहब दमे से परेशान है, सांस फूलता है या सूखी खांसी है, उसके लिए बहुत ही बेहतरीन और लाजवाब चीज़ है। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक और शेयर भी कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों, आते हैं नुस्खे की तरफ। आपको लेना है बेख मदार यानी आखे की जड़ 1 पाव, धतूरे की जड़ 1 पाव, चरचीटे की जड़ 1 पाव, गीदड़ तंबाकू की जड़ 1 पाव। अब इन जड़ों को लेकर के एक एक पाव हों। सबसे पहले इनको मिट्टी से बिल्कुल पाक करें। मिट्टी बिल्कुल साफ हो जाए तो अब आप एक मिट्टी की हंडिया लें और सबसे पहले उस मिट्टी की हंडिया में मदार के पीले पीले पत्ते बिछा दें। फिर उसके ऊपर ये सारी जड़ें डाल दें और 100 ग्राम नमक और 10 ग्राम चूना बिना बुझा वो भी उसमें डाल दें। उसके ऊपर फिर पत्ते लपेट दें, मदार के पीले पत्ते, और फिर उसको सरपोश देकर यानी ढक्कन लगा करके अच्छी तरह से आटा वगैरह लगा करके बिल्कुल उसको बंद कर दें और 20 किलो उपलों की आग दें। उसको बिल्कुल उसमें आग में दबा दें। उसका कुश्ता हो जाएगा। जो बिल्कुल ठंडी हो जाए तो उस हंडिया को निकाल लें और उसमें जो भी कुछ मिले सारी चीज़ को निकाल करके अच्छी तरह से खरल कर लें और 250 मिलीग्राम के 250 mg के कैप्सूल भर लें। सुबह शाम एक एक कैप्सूल इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में दमा गायब, दमा, रफू चक्कर और खुश्क खांसी यानी सूखी खांसी बिल्कुल सही हो जाएगी, बिल्कुल ठीक हो जाएगी। दमे का और खुश्क खांसी का हतमी इलाज है, पेटेंट इलाज है, बिल्कुल शर्तिया इलाज है। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक और शेयर भी कीजिए और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा दीजिए। इंशाअल्लाह हम आपकी इसी तरह खिदमत करते रहेंगे।